नमस्कार जय जगन्नाथ। आजिर अध्याय को आपण मानकु स्वागत। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। अष्टादश अध्याय द्वितीय गर्भे मरुद्गण जन्म अष्टादशे बखाण। श्री शुक उवाच शुक कहन्ति हरषिते आनंदे शुण परीक्षिते सविता पत्नी पृष्णी होई व्याहृति सावित्री जे त्रयी एतिनी कन्याटी ताहार पुत्रर नाम शुण तार अग्निहोत्र जे पशु सोम चातुर्मास्य जे महायज्ञ ए रूपे पुत्रंकर नाम भगर वंश एबे शुण भगर पत्नी सिद्धि नाम ता पुत्र विभु महिमान प्रभु आशीष चारी नाम ए कन्या बरारोह जन्म धातार तहु चारि सुत कुहुभार जारु स्वयं जात सिनिबालीर पुत्र दर्श अनुमतिर पूर्ण मास राकार तहु हेला प्रात ए रूपे धाता वंश ख्यात विधातार जे क्रिया पत्नी तहु जन्मिले पंच अग्नि वरुण भार्याचर शणी ताहार तहु भृगु जन्मी वाल्मीकि महाजोगेश्वर बल्मीकु जात ताहांकर अगस्ती वशिष्ठ ब्राह्मण कुंभरु ताहांकर जन्म रेवती मित्रुपुत्र जात पिप्पल पुष्कर्ग अरिष्ट पौलमी इंद्र निज नारी तिनि तो नय ताहांकरी जयंत ऋषभ कुमर माढ़ुष शुण नृपवर उरुक्रम माया बामन ताहांक पत्नी कीर्ति नाम ताठारु बृहत् श्लोक नाम तनय होइला जनम सौभग आदि ताहांकर कुमर होइले अपार कश्यप सुत जे बामन ताहांक वीर्य कर्म गुण अदिति गर्भे ताहांकर जेमंते हेला अवतार ए जे सकल नृपमणि पछे कहिबा परिमाणी कश्यप वंशे जे दैत्य बलि प्रह्लाद भागवत अशेष ताहांक चरित कहिबा शुण एक चित द्वितीय बेनि जे नंदन दैत्य दानवंक बंदन हिरण्याक्ष नाम ताहार हिरण्य कशिपु अपर हिरण्य कशिपु जे वीर कयाधु नामे पत्नी तार जम्भर कन्या जे जुगते प्रसव कला चारि सुते संलाद अन्हुलाद वीर प्रह्लाद लाद्य कुमर एक भगिनी ताहांकर सिंहिका नामटी जाहार राहु जे ताहार कुमर जन्म भी प्रचिति बीजर अमृत पाने चक्रधर चक्रे छे दिले तार शिर अमृत पाने से न मला राहु के तुदी रूप हेला संलाद पत्नी कृति नाम सुत ताहार पंच जन धमनी पत्नी जे लादर बातापी इल्वल कुमर अगस्ती पेटे में स्वरूपे जे भस्म होइला स्वरूपे अन्हुलादर सुम्या पत्नी बास्कल महिष एबेनी प्रह्लाद सुत विरोचन देवी ताहार पत्नी नाम ताहार बलि जे कुमर त्रिलोक्य विख्यात से वीर असना ठारे हेला तारो
ବାଣ ଆଦି ସତ କୁମାର, ବାଣର ପ୍ରତାପ ଯେ ତେଜ, ପଛେ କହିବା ମହାରାଜ। ବାଣ ଆରାଧି ଈଶ୍ୱରଙ୍କୁ, ଲୋଭିଲା ଗଣ ପ୍ରଭୃତକୁ, ପୁରପାଳକ ହୋଇ ହର, ଅଦ୍ୟାପି ଅଛନ୍ତି ଯାହାର। ଦ୍ୱିତୀୟ ତନୟ ମରୁତ, ଚତ୍ୱାରିଂଶ ନବ ଅଧିକ, ଜନ୍ମନି କୋଟେ ବଜ୍ରେ ହାଣି, ଦେବତା କଲେ ବଜ୍ର ପାଣି। ରାଜା ପରୀକ୍ଷିତ ଉବାଚ, କେମନ୍ତେ ଅସୁର ସ୍ୱଭାବ, ଛାଡ଼ିଲେ ଭୋମୁନି କହିବ। ଇନ୍ଦ୍ରରେ ସପକ୍ଷ ହୋଇଲେ, କି ସାଧୁ କର୍ମ ସେହି କଲେ। ଶ୍ରଦ୍ଧା ଅଧିକ ଏଣୁ ମୋର, ଶୁଣିବି ବୋଲି ମୁନିବର। ଆମ୍ଭର ଜ୍ଞାନ ଉଦେ ପାଇ, ବିସ୍ତାରି କହିବା ଗୋସାଇଁ। ସୁତ ଉବାଚ, ଭକ୍ତି ଚିତ୍ତରେ ରାଜା ବାଣୀ, ଶୁଣିଣ ସେବାଦରାୟଣୀ। ରାଜାକୁ ଧନ୍ୟ ଧନ୍ୟ କରି, ଚଞ୍ଚଳ ଚିତ୍ତ ସ୍ଥିର କରି, ରାଜାର ମୁଖକୁ ସେ ଚାହିଁ, ବୋଲନ୍ତି ଶୁଣ ଚିତ୍ତ ଦେଇ। ଶ୍ରୀଶୁକ ଉବାଚ, ଇନ୍ଦ୍ରେ ହେ ବାରୁ ପୁତ୍ର ହତ, ଦିତି ହୋଇଲା ମୋହଗତ। କ୍ରୋଧ ଶୋକରେ ପରଜ୍ୱଳି, ଚିନ୍ତା କରଇ ମନେ ଭାଳି। ଅନେକ ଭାତୃହନ୍ତା ଏହି, କେବେ ମରିବ ପାପ ଦେହି। କୁଟିଳ ହୃଦୟ ଏ ଜନ, ଏମଲେ ସୁଖେ ମୋ ଶୟନ। କୃମି ବିଷ୍ଠା ଭସ୍ମ ସମାନେ, ଯେ ଦେହ ହୋଏ ଅବସାନେ। ସେ ଦେହ ପାଇ ପ୍ରାଣୀ ନାଶ, କରି ନରକେ ପରବେଶ। ଯେ ପ୍ରାଣୀ ଆତ୍ମାକୁ ଜାଣଇ, ସେ ପାପେ ପ୍ରବର୍ତ୍ତଇ ନାହିଁ। ଏ ଯେ ପାପିଷ୍ଠ ମୂଢ଼ ମତି, ଏହାର ନାହିଁ ଧର୍ମ ମତି। କେମନ୍ତେ ପୁତ୍ର ହେବ ଜାତ, ଇନ୍ଦ୍ରକୁ କରିବ ନିପାତ। ଏହା ମୁଁ କରିବି ବିଧାନେ, ଏମନ୍ତ ବିଚାରିଣ ମନେ। ଭର୍ତ୍ତାର ନିକଟେ ମିଳିଲା, ପ୍ରୀତି ଭାବକୁ ଆଚରିଲା। ନାନା ପ୍ରକାରେ ସେବା କରି, ବିନୟ ଭାବକୁ ଆଚରି। ପରମ ପ୍ରୀତିଯୁକ୍ତ ହୋଇ, ମନୋଜ୍ଞ ବଚନ ବୋଲଇ। ସସ୍ମିତ ଅପାଙ୍ଗ ଇକ୍ଷଣେ, ସ୍ୱାମୀ ସ୍ୱବଶ କଲା ଗୁଣେ। ଏମନ୍ତେ କଶ୍ୟପ ଯେ ମୁନି, ପତ୍ନୀ ବିନୟ ଭାବ ଘେନି। ତାହାର ବଶ ଯେ ହୋଇଲେ, ବାଞ୍ଛିତ ଦେବଇ ବୋଇଲେ। ସ୍ତ୍ରୀର ବଶ ହୋଇବାରେ, ବିଚିତ୍ର ନୁହଇ ସଂସାରେ। ଆଦି ସୃଷ୍ଟିରେ ପ୍ରଜାପତି, ପ୍ରାଣୀମାନଙ୍କୁ ସୃଜିଛନ୍ତି। ପୁରୁଷ ଅର୍ଦ୍ଧ ଅଙ୍ଗ ନାରୀ, ନର ସ୍ୱଭାବେ ବଶ ସ୍ଥିରୀ। ଦିତି ଯେ ହୋଇ ସୁବେଶିତ, ପ୍ରଭୁ ସେବାରେ ଉପଗତ। ଦିତିରେ ହୋଇଣ ସେବିତ, ସେ ଯେ କଶ୍ୟପ ତପୋବନ୍ତ। ପରମ ସନ୍ତୋଷ ହୋଇଲେ, ଏମନ୍ତ ବଚନ ବୋଇଲେ। କଶ୍ୟପ ଉବାଚ, ବର ତୁ ମାଗ ଯେ ମନରେ, ପ୍ରସନ୍ନ ହୋଇଲି ତୋହରେ। ଭର୍ତ୍ତା ପ୍ରସନ୍ନେ ସ୍ତ୍ରୀଙ୍କର, ଦୁର୍ଲଭ ଅଛି କି ସଂସାର। ସ୍ୱାମୀ ଦେବତା ନାରୀଙ୍କର, ବେଦେ କହନ୍ତି ଧର୍ମସାର। ସର୍ବଭୂତରେ ଆତ୍ମା ହୋଇ, ଅଛନ୍ତି ପ୍ରଭୁ ଭାବଗ୍ରାହୀ। ସେ ପ୍ରଭୁ ନାନା ଦେବ ମତେ, ରୂପକୁ ଧରିଛି ଜଗତେ। ଗୋବିନ୍ଦ ପୂଜନ୍ତି ଯେ ଜନେ, ନାନା ଯଜ୍ଞ ବେଦ ବିଧାନେ। ଯେ ପତିବ୍ରତା ନାରୀ ମାନେ, ଆତ୍ମା ଶ୍ରେୟକୁ ଚିନ୍ତି ମନେ। ଅନନ୍ୟ ଭାବେ ଏ ଜଗତେ, ସ୍ୱାମୀ ପୂଜନ୍ତି ବେଦ ମତେ। ସ୍ୱଭାବେ ମୁହିଁ ଗୋ ସୁନ୍ଦରୀ, ଅର୍ଚ୍ଚିତ ହୋଇ ତୋରେ କରି। ସେବା ଅଭିଳାଷ ତୋହରି, ପୂର୍ଣ୍ଣ କରିବି କୃଶ ଧରି। ମୁଁ ଯେଉଁ ବର ଦେବି ତୋରେ, ଦୁର୍ଲଭ ଅନ୍ୟ ସ୍ତ୍ରୀଙ୍କରେ। ଦିତି ଉବାଚ, ଭୋ ସ୍ୱାମୀ ବର ଯେବେ ଦେବ,
एककु मरम होइब अमर होइब मो सुत इंद्रंकु मारिब तुरित जेणु मो पुत्र मराइला पुत्र शोककु मोते देला शुणिण ताहार बचन कश्यप होइले मौन मनरे गुरुताप भर कोपे चिंतन्ति मुनिवर आज की अधर्म महत होइला मोरे उपगत स्त्री रे करी मोर मन होइला महाहत ज्ञान कठिन घोर नरकरे निश्चय पड़िबी अंतरे स्त्रीर कियो बाए दोष स्त्री स्वभावे अविश्वास अबोध मुहि जे पामर धिक हे उए जन्म मोर शरद पंकज जे सन स्त्री मानकर बदन बचन सुधा श्रवणर हृदय जेने क्षुर धार एमंत स्त्रीଙ୍କ स्वभाव एहाଙ୍କ चेष्टा के जानिब प्रिय नाही के स्त्रीଙ୍କର क्षणिके बुद्धिटी जाहार स्वकार्य अर्थे से मारंती पुत्र भ्रातर निज पति करी जे अछि अंगीकार एहाकु देवी बोली बर मोहर वाक्य मिथ्या काहि इंद्र तो बध योग्य नहि एमंत चिंता करी मुनि शुण कहिबा नृपमणि आत्मार निंदा भाव बहि बोइले किछि कोप बहि कश्यप उवाच भो सखी पुत्र तो होइब निश्चय इंद्र को मारिब एक बरस शुचि होई ए व्रत जेबे धरु तुही किंतु व्रतर विघ्न हेले देवंक मित्र हेब भले दिति उवाच भो स्वामी व्रत धरिबई विधान कहिबा बुझाई व्रत खंडन जे करई कियो बा निषेध अछई कश्यप उवाच प्राणी की हिंसा न करिब क्रोधरे शापकु न देव मिथ्या न कहिब वचने छेदिब नाही नखरो में अमंगल जे द्रव्य थाई केबे हे स्पर्शिब नाही जलरे पशिण जे स्नान केबे हे न करिब जान दुर्जन संगते आलाप आवर न करिब पाप अधौत वस्त्र न पिंधिब छड़ा मालकु न घेनिब पर उचिष्ट देवी अन्न केबे न करिब ग्रहण आमिष न करि भोजन हस्ते न करि जलपान उचिष्ट होई जल बिने केबे हे न रहिब क्षणे बहुत वाक्य न कहिब संध्यारे केश न मेलिब सत्वरे असंभाळ होई केबे हे बाहारिब नाही अधौत आर्द्रपद जेबे शयन न करिब तेबे उत्तर पश्चिम कुशीर शयन उभय संध्यार उलग्न भावरे शयन एते न करिया चरण धौत वस्त्र परिधान शुचि होइब अनुक्षण प्रातः कालरु उठी करी सर्वमंगल को आचरी लक्ष्मी सहिते नारायण पूजिब गोरु जे ब्राह्मण सधवा स्त्री को आनिब माल चंदने पूजा देव यथा विधाने निज पति पूजिब स्थिर करी मति एक बरस दृढ़ चिते धरिब पुंसवन व्रते तेबे इंद्र हंता उमर निश्चय होइब तुमर श्रीशुक उवाच व्रत को धरिबी बोइला चंचल चित्त स्थिर कला कश्यप वीर्य गर्भे धरी विधिरे व्रत को आचरी दितिर एमंत विधान इंद्र जानिला हे राजन दितिर व्रत देखी करी इंद्र ता सेवा को आचरी पवित्र शुचिवंत होई ताहांक संगते बुलई नित्येव नरु पुष्प फल समिध कुश कंद मूल
पत्र अंकुर जल आनी समीपे द्यन्ति वज्र पाणी एमन्ते व्रत छिद्र तार इंद्र इच्छई नृपवर जेमन्ते व्याध जे मुर्गर छिद्रटा कई निरंतर केबे हे व्रत छिद्र सेही अनेक यत्ने न देखई तीव्र चिंतारे इंद्र मन छन्न हो इला हे राजन चक्रबी चारु अछि मने शुभम होइब केशने एमन्ते गला केते दिन शुण विधाता विडंबन व्रतरे कृश होइछन्ति संध्यारे एक दिने दीति विधाता बसे मोह होई उचिष्टे जल स्पर्श नाही पाद धौत न करिण कले से भूमि रे शयन निद्रारे हत तार ज्ञान शक्र देखिले व्रतहीन जोग बलरे देव ईश द्वितीर गर्भरे प्रवेश से वज्रधर वज्र धरी शपथ खंड गर्भ करी शुद्ध कनक प्राय होई गर्भता हार विराजई वज्रे सात खंड होई रोदन करती जे सेही खंड को सात खंड करी न कांद बोले वज्रधारी छेदन होई सेही माने इंद्र को बोलती वचने भो इंद्र आंभ मानकर हिंसा किम पाई तुम्भे कर तुम्भर आंभे माने भाई मरुत आंभ नाम होई इंद्र बो इले भाई माने भय न कर तुम्भे मने अन्योन्य भाव को आचर होइब पारिषद मोर मरुत होई अणचाष रहिले देवराज पाश द्वितीर गर्भ जे न मला विष्णुर अनुकंपा थिला अनेक बार से ही पूर्ण कुली से हेले हैं छेदन द्रोण को मोर सरे तुही जेमन्ते हेलु कुरु साई बारेक गोविंद भजने पापना सन्ति प्राणी माने किछि नियुन संवत्सर जेणु पूजिला से ईश्वर एही कारणु इंद्रे करी पुत्रे हो इले देव सिरी असुर भाव को छाड़िले अमर भाव आचरिले निद्रा उपेक्षीण बसिले दिति पुत्रंकु अनाइले अनल प्रभा प्राय होई कुमर माने छन्ति रही इंद्र सहिते पुत्र गणे देखि संतोष देवी मने इंद्रर चाहिण बदन दिति जे बोलंती वचन अदिति पुत्रंकु मोहर भय को देव ए कुमर एमंत मुहि इच्छा कली दुस्तर व्रत आचरिली हेता तो एकई कुमर मुहि जे मागिथिली बर शपथ शस्त एकेशने कह ए केवण विधाने तोहर मुखुए विधान शुणिबी मुहि भनंदन सत्य कहिबु मोर आगे मिथ्या न कह अनुरागे इंद्र उवाच भोमात शुण सावधान निद्राम हित तुम्भ मन तुम्भर व्रत छिद्र पाई निकटे मुहि मिलिलई गर्भ छे दिली आत्म अर्थे विचार नाही धर्म पथे गर्भ को सात खंड करी छेदिली धर्म न विचारी सात को मोरे हेले जात एक को कली सात सात तेबे हे नमले एकेही एत संशय बड़ होई सेबारु महापुरुषर सिद्धि जे होइछि तुम्भर परमेश्वर आराधन सकल मंगल कारण निरते करंती जे नरे आत्मज्ञानी बोली ताहारे आत्मपद जे भगवान ताहांकु कले आराधन ताहार नाही अकुशल से सर्व परम मंगल दुर्जन भाव ए मोहर भोमा तो एबे क्षमा कर स्वभावे बालक मुहोई तुम्भर सहिबा जोगई मृत्युर एजेते कुमरे रहिले तुम्भर भाग्यरे श्रीशुक उवाच आज्ञामा गिण सुना शिर शुद्ध भाव घेनि मनर
मरुत गणଙ୍କୁ घेनिले आनंदे दितिंगी न मिले सुणरा जन चूड़ामणि स्वर्ग को गले वज्र पाणी जे प्रश्न कलु तू आंभरे कहिली जनहित सारे मंगल मरुतंक जन्म ईश्वर महिमा कथन बोलई विप्र जगन्नाथ देव असुरंक चरित। इति श्रीमद्भागवते महापुराणे परमहास्यां संहितायां षष्ठ स्कंदे मरुदुत्पत्ति कथनम नाम अष्टोदशोऽध्याय।